तोते को बाइट करने से रोकने के लिए क्या करना चाहिए? सबसे पहला चीज़, कोई हार्ड चीज़ ले लेना चाहिए अपने पास, जैसे कि ये डंडा है, और इसको थोड़ा सा इससे तंग करना है, मतलब ये थोड़ा सा थक जाएगा। वो जब भी इस पे बाइट करेगा तो उसे हार्ड लगेगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि एक टाइम आएगा कि उसको बाइट करना छोड़ देगा, धीरे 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 करके। ये जब थक जाएगा, जब इसको लगेगा कि नहीं, कि इसको बाइट करने से ये